तो बैटरी कनेक्टर को देखने का नजरिया बदला कि नहीं बदला? बदल गया सर। कोई बैटरी कनेक्टर होता तो कॉन्सेप्ट क्लियर है हमारे। या यस सर, और अगर सर्किट मॉडिफिकेशन करना होता तो हम कर सकते हैं। 100% सर कर सकते अगर हैं। कोई अगर रिटर्न शॉप से अगर रिटर्न आता है और अगर उसके सारे कंपोनेंट्स निकले हुए हैं, आईसी पेन टाइम भी छिड़ा हुआ है, जी। तो वो सेट को बना सकते हैं कि नहीं बना 100% सर बना सकता हूँ। सकते? अच्छा, आप वोल्टेज को सर्किट को मॉडिफाई कर सकते हैं। 100% कर सकते हैं सर। उसका लाइव प्रैक्टिकल क्या है? लाइव प्रैक्टिकल क्या है सर? थैंक यू सर, थैंक यू देव सर, थैंक यू एसआर टेलीकॉम, थैंक यू।